फ्रेंड्स, प्रणाम, नमस्ते, राधे राधे। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हो बहुत अच्छे होंगे। और मेरी तबीयत बहुत ज़ोर से ख़राब थी, इसलिए वीडियो नहीं अपलोड कर रही थी। और बच्चों लोग को भी बहुत ज़ोर से फ्रेंड्स तबीयत ख़राब है। तो हम लोग जा रहे हैं स्टेशन। तो रास्ते में देखिए पूरा पानी भर चुका है बारिश के कारण, और ये ओवर ब्रिज बन रही है। तो उसी को मैं थोड़ा सा ले ली हूँ वीडियो फ्रेंड्स। तो स्टेशन पर जा रहे हैं क्योंकि हमारी नानी सास का देहांत हो चुका था फ्रेंड्स। तो उन्हीं की तेरहवीं में जा रहे हैं। तो मम्मी जी तो पहले ही जा चुकी है, लेकिन की नानी सास है तो हम लोग को भी जाना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए जा रहे हैं। तो हमारी गुड़िया बहुत ज़्यादा खुश है। और घर पे तो अभी कोई नहीं है, बस मेरा भांजा है घर पे, जो कि घर का देख रेख कर रहे हैं। और ये स्टेशन पे थोड़ी मरम्मत की काम चल रही थी। और ये मेरी बड़ी ननद है, बड़ी ननद के बेटे हैं, वही लेने आए थे, मेरे भांजे हैं। तो बहुत सपोर्ट करती है मेरी दीदी, बड़ी ननद और उनका परिवार। और ये स्टेशन का व्यू है फ्रेंड्स। स्टेशन के बगल में बहुत पानी था। और उसके बाद मैं वीडियो नहीं बना पाई, डायरेक्ट ट्रेन में ही बैठ गई। छोटू इतना ज़्यादा फ्रेंड्स हाइपर हो गया था कि क्या बोले, कहीं निकलता नहीं है, वो संभल ही नहीं रहा था। बहुत देर के बाद जब वो शांत हुआ तो मैं थोड़ा सा वीडियो बनाई। और मेरा क्रिस जो है ना, स्टेशन ट्रेन में बैठता है तो बस खिड़की ही चाहिए उसको, खिड़की के बगल में वो बैठ गए। और दीदी भी आने वाली है, तो रास्ते में ही दीदी का घर है। तो देखिए मेरी बड़ी वाली दीदी है, ये बड़ी ननद है, तो वो आ चुकी है। और मेरी 6 ननद है, तो ये सबसे बड़ी है। उसके बाद भागलपुर में उतरने के बाद फ्रेंड्स बहुत चलना पड़ा, तब मिला हम लोग को टोटो, फाइनली रिजर्व किए हैं। तो उसके बाद दीदी और मैं सब चारों जा रहे हैं। और हमारा छोटू बहुत एक्साइटेड है क्योंकि वो हाइपर था, लेकिन कि धीरे धीरे वो नॉर्मल हो जाता है, एडजस्ट कर लेता है। एडजस्ट करने में उसको समय लगती है। तो चलिए हम लोग भागलपुर घूमते हैं। मैं भागलपुर की हूँ नहीं, और ज़्यादा मैं भागलपुर जाती आती भी नहीं, उतना मुझे नहीं पता है। लेकिन कि भागलपुर सच में बहुत खूबसूरत है। और एक चर्च मुझे दिखा, बहुत ही खूबसूरत सा चर्च था फ्रेंड्स। तो आप लोग जो भागलपुर से हैं तो वो तो उनको तो पता होगा, अदरवाइज़ देखिए मेरे वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स लास्ट तक। और ये आज है मैं फ्रेंड्स आधा ही वीडियो अपलोड कर रही हूँ, वो भी बहुत बड़ा हो गया था फ्रेंड्स। तो अगले दिन मैं अपने नानी सास के घर की वीडियो, पूजा वगैरह का अपलोड करूँगी। तो फ़िलहाल अभी एंजॉय कीजिए मेरे वीडियो में फ्रेंड्स, एक बहुत ही अच्छे से म्यूज़िक के साथ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये भागलपुर में हर एक चीज़ फुटपाथ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ मिलती है, जो कि हम लोग अपने शहर में दुकानों में भी हमें नहीं मिलती। वो सारी चीज़ यहीं पे मिलती है। टीका माही चौक है फ्रेंड्स। और ये टीका माही जी को पन्नी से लपेट दिया गया है क्योंकि बारिश के कारण हमारी धरोहर खराब ना हो जाए। छोटवा डांस कर रहे। और अभी हम लोग पहुँचे भी नहीं थे कि टोटो का जो है ना पंचर हो गया था टायर। तो टायर चेंज करने के लिए हम लोग ये भागलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज के आगे रुके थे। बहुत बड़ा कॉलेज है फ्रेंड्स। तो हम लोग सोचे कि यहीं पर स्टूडेंट सब रहता है, लेकिन बहुत अंदर